आपने भी कभी ना कभी इस तरीके की फ्यूचरिस्टिक गाड़ियां जरूर देखी होंगी जिसे अभी तक कोई भी आदमी नहीं खरीद सकता। असल इन्हें कॉन्सेप्ट कार कहा जाता है, जो कि एक प्रोटोटाइप होता है और एक आम आदमी के लिए प्रोडक्शन में कभी नहीं आती। अब सवाल ये आता है कि इन गाड़ियों को कोई जब खरीद नहीं सकता तो ब्रांड्स इस पर करोड़ों रुपए क्यों खर्च कर देती है। अब इन कॉन्सेप्ट कार्स को बनाने के पीछे मेन रीजन होता है पब्लिसिटी और एक मार्केटिंग। जिस तरीके लग्जरी कार ब्रांड बता सके कि लोगों को कि हमारे पास कितना दम है कैसी गाड़ी बनाने का, क्योंकि हर ब्रांड चाहता है कि वो न्यूज में बना रहे और पब्लिक में एक्साइटमेंट बनी रहे और पब्लिसिटी भी होती रहे। और ये गाड़ी प्रोडक्शन में इसलिए नहीं आती है क्योंकि गाड़ी को फाइनलाइज करने से पहले इस गाड़ी में काफी चेंजेस किए जाते हैं ताकि वो स्टाइलिश होने के साथ एक कॉस्ट इफेक्टिव कॉस्ट भी बनी रहे। आप क्या सोचते हैं मुझे बताना। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं।